नए व्लॉग तो गाइस देखने दिन की शुरुआत हो चुकी है नए व्लॉग के साथ। तो गाइस जिन भी लोगों ने मेरा कल का आप लोगों ने देखा वो कल का जरूर देखना, उसमें मैंने एक चीज़ ली थी बढ़िया। तो आपको मेरे जो पहला वाला व्लॉग है उसमें पता चलेगा। तो गाइस अभी मैं उठा हूँ तो टाइम देखो कितना हो रहा है एक बार। 10:30 हो चुकी है, 10:30 हो गया। तो अभी मैं खाया भी गाइस, अभी मैं नहाऊंगा। तो गाइस आज देखते हैं क्या प्लान है आज का। तो मेरे भाई अभी नीचे है तो मैं नहाऊंगा तो पीते नहीं गाइस। चलो चलते हैं कल बाहर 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 नहा लेते, बड़ी तेज धूप हो रही है गाइस। गर्मी है आपको आवाज़ चल रही है, बात तो इतनी दूरी तो मैंने बहुत गर्मी है और मैं नहाऊंगा तो मैं आपको बात करती गाइस। लोगों में यहाँ मैं नहा लिया हूँ और कपड़े चेंज कर लिए। तो गाइस अब मैं नीचे बैठा थोड़ी देर। तो गाइस जिन लोगों ने बता मैं बताता हूँ, मैंने नया लैपटॉप लिया है और मेरे भाई ने भी लिया। देखो गाइस जिन लोगों ने मेरा पहला लोग देखा इससे पहला लोग देखे ना तो वैसे तो आपको मेरे पास लिया है। तो गाइस मैं ऊपर पा रहा था और खाना खा लिया है। टाइम देखो 3 बज चुकी है। तो गाइस मैंने आपको बताया रात में देखा था उसमें कुछ प्रॉब्लम से आ रही थोड़ी। तो अभी 4 बजे करीब जाएंगे वहाँ पे। तो गाइस लोगों को लेना पड़ेगा, ठीक है। तैयार सोच रहा हूँ तो मेरा लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी ना, वहाँ जा रहा है ठीक कराने। तो इधर टाइम देखो कितना हो रहा है, 5 बजने वाली है, 4:30 हो चुकी है। तो गाइस ये रहा इसका बॉक्स में डाल लिया है। तो इस टाइम कुछ बॉक्सिंग पैकिंग थी। तो चल चलते हैं, मेरा भाई नीचे मैं उसको बोल तो दिया तैयार होने के लिए। तो ना पैन में दिखते तो नीचे से आ गया था मैं। तो ये देखो ये बाइक निकाल रहा है तो धूप पड़ रही है सामने से बड़ी तेज। तो वो चला चलते हैं, बहुत गर्मी होती है। फाइनली तो पहुंच चुके हैं डीजे लाइन्स में। तो चलो चलते हैं अंदर, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। फाइनली घर पहुंच चुके हैं। तो ये देखो लैपटॉप हो चुका है रेडी। अब आप सुनो एक बार आवाज़ में प्रॉब्लम आ रही थी ना। तो गाइस आवाज़ सुन ली आपने, मैं भी दिखाऊंगा आपको। कार सेटिंग की थी तो मेरा मोबाइल ऊपर आ रहा है, ठीक है। कपड़े चेंज कर बैठ गया था। तो अब ये देखो वॉलपेपर चेंज किया मैंने, कितना कूल लग रहा है। अब देखो ये कमेंट करके जरूर बताना कैसा लग रहा है। तो ये देखो ये बैठे हैं दोनों। तो गाइस जो इसमें सेटिंग उन्होंने चेंज की थी वो तो मैंने देखी नहीं थी ध्यान से, तो मेरे को पता भी नहीं है कहाँ से होगी वो। तो अभी देखते हैं क्या करेंगे। मैं बैठा था थोड़ी देर तो अभी मैं काम कर रहा था स्कूल का। ये देखो मेरा काम बचा हुआ था थोड़ा स्कूल का, तो मैं वो कर रहा था। तो गाइस अब मैं खाना खाऊंगा तो मेरे को भी वीडियो एडिटिंग करनी है, तो मैं कल आपको बात हाँ। तो देखो ये बनाया था हमने स्विच फोन से। तो मैं लैपटॉप चला थोड़ी देर। तो वैसे मैं कहाँ से बात मैंने खाना खा देखो। तो गाइस खाना वगैरह तो खा लिया। तो गाइस 10 बज चुकी है। तो गाइस आज लोग मैं आपको क्या अच्छा नहीं लगा तो गाइस कमेंट करके जरूर बताना। तो गाइस मैंने लैपटॉप लिया आपको बताइए, तो गाइस कमेंट करके बताना कैसा है। तो फिलहाल के लिए आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। आई होप आपको मेरा ये वाला व्लॉग अच्छा लगा होगा। जिसको पसंद आया वो लाइक कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू, बाय बाय।